अच्छा जी, ये वीडियोस मैं शूट कर रहा हूँ फ़िलहाल ऑन माई फ़ोन Xiaomi Poco F3 पे। तो क्योंकि इसकी भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, एज नॉट इसकी इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं है यानी कि DJI Pocket 2 से, बट इमरजेंसी में कुछ भी कोई भी कैमरा हाथ में लगे, इफ़ यू वांट टू मेक अ व्लॉग वीडियो बनानी है तो मेक मोस्ट ऑफ इट। वर्क फिनिश। अभी थोड़ा ड्रिंकिंग लेंगे, ये गुआवा एंड पाइनएप्पल, शॉपिंग फ्रॉम प्लेन फ्लावर, आटा, ब्रेड, ये वो बटर। ये जी यहाँ का नफीस और साथ ही खैबर। ये ब्लैक पंक का जी सबसे पहला टेक अवे रेस्टोरेंट था खैबर, 1960s में खुला था। अच्छा जी, आए हैं KQF सुपर स्टोर रमज़ान के लिए और थोड़ा सा अपने आप को जी फ्रेश करेंगे कबाब जूस के साथ। इस ओके, ऑनियन भी ले लिए हैं और ये देखें जो भी यानी कि अपनी देसी चीज़ें। दो लाइयां ने तो लिखे के तक तेरे देसन तो फिर आपनियां भी दो ही ले लेनी है तो दो ले लें मुकते जा सन। ये जी KQF से हो रही है शॉपिंग। These used to be my favorite. अभी बस नो शुगर। ये समोसे घर पे बनाए थे और अभी इनको उधर से निकाल के इस बैग में डालेंगे। ये थोड़े अच्छे बैग है। समोसे निके बड़े समोसे भी निके अल्लाह ही करा ले। और यहाँ पे क्या बन रहा है जी, फिश फिंगर्स, फ्रूट शूट। हाँ जी, रोज़ा को इनके वासफ नॉट गुड। आयशा ने तो चेहरा खान प्लेट वासब ने ताज खाना समोसा उधर बनानी है। ये दो है ना मैं इला लेना इंडियन वाला, इंडियन और रेसिस्ट। आ फिर बाद खाऊंगी जाना खाना। कॉर्न स्टार्च, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अच्छी तरह मिक्स करेंगे। दूध जो है रूम टेम्परेचर पे है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये ले जी, फाइनली मेरा बैग मिल गया मुझे। ये जी अपना बैग, अभी देखेंगे घर जाके वाइफ को पसंद आता है कि नहीं। वाइट कलर है, थोड़ा डिफरेंट है लेकिन इट स्टैंड्स आउट फ्रॉम द क्राउड। तो चलें जी, अभी यहाँ से निकलते हैं और जाते हैं जी घर को। अच्छा जी, चीज़ें लेने आए थे लेकिन ट्रैफिक की वजह से रश बहुत ज़्यादा है और इतने ट्रैफिक काफ़ी लोग सड़कों पे निकल आए। तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है और
क्योंकि हमारा सामान इतना ज़रूरी नहीं था, इसलिए हमने वापस रख दिया और आराम से भी निकल रहे हैं और घर जा रहे हैं। तो इंशाल्लाह अब हमारी शॉपिंग शुरू होगी कल सुबह 9 o'clock in the morning, क्योंकि उस वक्त ज़्यादा रश नहीं होता एंड इट इज़ नाइस एंड क्वाइट।